मौसम में बदलाव, फ्लू आदि के कारण खांसी आने लगती है। वहीं कई बार खांसी कई दिनों तक आती रहती है और सिर्फ या दवाई असर नहीं करती। बहुत ज़्यादा खांसी आने से आप ना तो कोई काम ठीक से कर पाते हैं और ना ही सो पाते हैं। इस अवस्था में कुछ आसान घरेलू तरीकों से आप खांसी से राहत पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं इन टिप्स के बारे में। नंबर 1, मुलट्ठी। आयुर्वेद में मुलट्ठी को खांसी के लिए महत्वपूर्ण औषधि माना गया है। मुलट्ठी को हमारे वैज्ञानिकों ने भी काफी कारगर माना है। आप मुलट्ठी का चूरन या मुलट्ठी की डंडियों को चूसकर खांसी से राहत पा सकते हैं। नंबर 2, अजवाइन। अजवाइन बलगम को बाहर निकालकर खांसी की तीव्रता को कम करने में मदद कर सकता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं। अजवाइन को आप चाय में डालकर आप अपनी खांसी में काफी आराम पा सकते हैं। नंबर 3, भाप। स्टीम इनहेलेशन खांसी और वायु मार्ग में कंजक्शन को तुरंत साफ करने में काफी मददगार सिद्ध होता है। भाप श्वसन मार्ग में उपस्थित हानिकारक बैक्टीरिया और वायरस को भी मारती है। नंबर 4, गरारे करना। नमक के पानी से गरारे गले की खराश कम करने और खांसी को नियंत्रित करने का एक उत्कृष्ट तरीका है। गर्म पानी बलगम को भी वायु मार्ग से जल्दी बाहर निकालने में मदद कर सकता है। नंबर 5, गर्म सूप। जब खांसी के कारण आपकी ताकत कम हो गई हो, तब चिकन या मिश्रित सब्जियों का गर्म सूप एक उत्तम पेय पदार्थ है। गर्म सूप खांसी पर सुखदायक प्रभाव करता है। नंबर 6, हल्दी वाला दूध पिएं। नंबर 7, आंवला खांसी के लिए काफी असरकारी माना जाता है। आंवला में विटामिन सी होता है जो इम्यूनिटी बढ़ाता है। नंबर 8, आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू का जूस डालें। इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार लें। ये घरेलू नुस्खा खांसी की रामबाण दवा साबित हो सकता है। नंबर 9, लहसुन भी खांसी से राहत दिलाने में कारगर है। इसके लिए आपको लहसुन को घी में भूनकर गरम गरम खाएं। नंबर 10, अनार का रस भी खांसी से राहत दिलाता है। इसके लिए अनार का रस पिएं। नंबर 11, शहद। शहद खांसी के लिए एक रामबाण औषधि है। शहद बलगम को कम करने में मदद करता है। शहद में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो गले की सूजन को शांत करके खांसी को काबू करने में मदद करते हैं। याद रखें, शहद के विषाक्त होने का जोखिम होता है, इसलिए इसे 1 साल से छोटे बच्चे को नहीं देना चाहिए। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन पर ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।